हेलो गाइस, वेलकम टू आवर न्यू वीडियो। और आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने अपने डेल के लैपटॉप की अनबॉक्सिंग करूंगा। तो सबसे पहले मैं आपको इसकी स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ। इसमें 7th जनरेशन का इंटेल कोर i7 7500U लगा हुआ है, जो 2.9 गीगाहर्ट्ज़ का क्लॉक है। और इसकी 8 GB रैम है और 500 गीगाबाइट की हार्ड डिस्क है। और अब मैं आपको उसके ग्राफिक कार्ड के बारे में बता देता हूँ। इसके अंदर इंटेल HD ग्राफिक्स 620 लगे हुए हैं। ये 1024 MB का भी हो सकता है। अगर आप इसको ज़्यादा मेमोरी बढ़ाना चाहिए तो ये ज़्यादा 4 GB तक जा सकता है। चलिए अब इसको अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं।